तो रिसेंटली मैंने 1 लाख का पीसी बिल्ड किया था जो कि कैपेबल था 4K हाई रेजोल्यूशन में वीडियोस को एडिट करना एंड रे ट्रेसिंग में गेमिंग एंड स्ट्रीमिंग दोनों करना, वो भी फुल ऑन RGB सिस्टम के साथ। देखना चाहोगे कैसे? तो इस वीडियो का फुल्ली ASMR वर्जन मेरे चैनल पे अपलोडेड है। आप चाहे तो पिन कमेंट में जाके इस पीसी का बेंचमार्क एंड गेमिंग परफॉर्मेंस वगैरह भी देख सकते हो। थैंक यू।